अबे ये क्या है? ओ बंटी ने पार्टी का मैसेज भेजा है। पहले इस बुढ़िया का ध्यान भटका देता हूँ। इस नकली चिपकली को दीवार पे छोड़ देता हूँ, जिसको देख के बुढ़िया डर जाएगी और मैं मौका देख के यहाँ से भाग जाऊंगा। अरे क्या गिर गया है? इतनी बड़ी चिपकली। चलो बुढ़िया गई, मैं भाग जाता हूँ अब। इस चिपकली को मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगी, इसने मेरे मायके की घड़ी तोड़ दी। अरे ये चिपकली मर क्यों नहीं रही है? ये तो नकली चिपकली है। इसका मतलब बुड्ढे ने मेरे को उल्लू बना दिया और वो पार्टी करने चले गया। आज इस बुड्ढे की खैर नहीं है, आज मैं इसको अपने तोप से उड़ा दूंगी। बुड्ढे भाग सकता है तो भाग ले, आप नहीं बचेगा मेरे तोप के गोले से। बुड्ढे आप कहाँ भाग रहे हो? चल मेरे साथ। नेक्स्ट पार्ट के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले।